ये दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है। इसे बीबी पक्षी कहा जाता है। इसकी गति ट्रेन से 10 गुना तेज है और जरा सा जोर लगाते ही ये ट्रेन को पीछे छोड़ देता है। पुराना भेड़िया इसकी ओर ध्यान देता है। वह बड़ी तेजी से पहाड़ी से नीचे उतरता है और चौराहे पर इसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन अगले ही पल वह एक बड़े सड़क हादसे का शिकार बन जाता है। जब आप यह वीडियो देख रहे हैं तो आपके फोन की बैटरी कितनी, कमेंट सेक्शन में बताएं। चलिए दोस्ती करते हैं। बीबी पक्षी के निर्दयी हमलों के बाद पुराना भेड़िया कुछ कठोर कदम उठाने का फैसला करता है। जब उसे बीबी पक्षी की आवाज सुनाई देती है तो वह तुरंत एक झूला निकालकर फेंक देता है। हाँ, सही सुना, झूला। पुराना भेड़िया मुख्य सड़क पर चूहों को पकड़ने के लिए जाल बिछाता है, लेकिन इतनी तेजी से यह कदम केवल उसके लिए नुकसानदायक साबित होता है। हार मानने वाला पुराना भेड़िया नहीं रुका। जब उसने देखा कि बीबी पक्षी तेजी से आ रहा है तो उसने काटने की गति बढ़ा दी, लेकिन अंततः वह अपने शिकार से चूक गया। कोशिशों के बाद पुराना भेड़िया ने समझदारी से सोचा। उसने एक डिब्बे में लोहे की गोलियां मिलाई।